उसी खंड चल रहे हैं ना? हाँ चल रहे। खुलने का नहीं है क्या इसमें? काटना पड़ेगा क्या होगा? होगा कहीं से खोलने का रात यहाँ से हो सकता है। पताल कर काटना पड़ेगा क्या? ये वीवो का है ना? हेडफोन भी है इसमें। बटन पकड़ेगा दबाओगे बटन खुल गया। हाँ खुल गई, कोई बात नहीं, लॉक तो खोल दिया। फाड़ दो क्या? फाड़ दो का कोई काम तो ये नहीं का। सही तो लग रहा है, चेंज कराना हो तो चाहे रखें। ये पर्ची निकाल लीजिए, ऐसे रखा होगा। छोटा ही है फोन ये ले बन गया बस ठीक है, बंद कर दो, वो बीच वाला दबा दो। ये ना। हाँ।